अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम बनाने लगे हैं गोले। गोले बनाने के लिए हमें कौन कौन सी चीज़ की ज़रूरत है और ये कैसे बनाए जाते हैं, चलिए शुरू करते हैं। 5 लीटर हम इसमें पानी डालेंगे। हमने पानी डाल लिया। अब हम इसमें चीनी मिक्स करेंगे। आधा किलो हमने चीनी लिया है। चीनी को अच्छी तरह पानी में मिक्स कर देंगे। चीनी अच्छी तरह मिक्स हो चुकी है पानी में। अब इसमें 1 किलो गोला ड्रिंक डालेंगे। इसे अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। आप मदानी के साथ भी इसे मिक्स कर सकते हैं। अब हम इसे मदानी के साथ मिक्स करेंगे। मैंगो गोला ड्रिंक अच्छी तरह मिक्स हो चुका है। आपने तब तक मदानी के साथ ग्राइंड करते रहना जब तक ये गाढ़ा ना हो जाए। हमने दरमियाना सा इसे गाढ़ा किया है। मैंगो गोला ड्रिंक अच्छी तरह तैयार हो चुका है। अब हम इन्हें चॉपर्स में भरेंगे। अब हम इसे धागे के साथ ऊपर से बांध देंगे। मैंगो गोला ड्रिंक को हमने शॉपर्स में भर लिया है। अब हम इसे फ्रिज में 1 दिन के लिए रख देंगे। गोले बहुत ही अच्छे तैयार हुए हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।